तो हेलो दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप लोग अपने वीडियो में टेक्स्ट साउंड इफेक्ट कैसे लगा सकते हैं। हाँ दोस्तों, जैसे कुछ इस प्रकार से टेक्स्ट आ रहा है, इस टेक्स्ट में आप साउंड कैसे लगा सकते हैं। जैसे आप हमारे वीडियो में देख पा रहे होंगे, कुछ इस प्रकार से हमारे किसी भी वीडियो में कुछ इस प्रकार से साउंड इफेक्ट आता है। तो दोस्तों यह साउंड इफेक्ट आपको कहाँ से मिलेगा, नॉन कॉपीराइट, आपको कैसे डाउनलोड करना है। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, आपको सारा कुछ बताएंगे, आपको यह साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करना होगा। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारे इस वीडियो को एक लाइक कर देना। चैनल पे जो लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना, जिससे कि यूट्यूब से रिलेटेड कोई भी नई वीडियो डालूं तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फोन में जल्द से जल्द पहुंचे। दोस्तों आज की वीडियो हम बात करेंगे कि आप लोग साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे एंड कैसे अपने वीडियो में यूज करेंगे। दोस्तों आपको साउंड इफेक्ट लगाना है, लेकिन आपको नॉन कॉपीराइट साउंड इफेक्ट लगाना है, नहीं तो आपके वीडियो में कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। किसी भी वीडियो का आपको साउंड इफेक्ट नहीं लगाना है, आपको नॉन कॉपीराइट साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर लेना है एंड वहां से आपको अपने वीडियो में यूज कर लेना है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको कई सारे साउंड इफेक्ट सुना देता हूँ एंड सुनाने के बाद आपको बताऊंगा कि आप लोग इस साउंड इफेक्ट को कैसे डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों कुछ हमारे पास साउंड इफेक्ट है जो हम अपने वीडियो में यूज करते हैं एंड कुछ बैकग्राउंड म्यूजिक भी है जो हम अपने वीडियो में यूज करते हैं। तो दोस्तों आपको बताएंगे कि यह सब साउंड इफेक्ट एंड बैकग्राउंड म्यूजिक आप लोग कहां से डाउनलोड कर पाएंगे नॉन कॉपीराइट, आपके वीडियो में कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। दोस्तों अगर इनमें से आपको बैकग्राउंड म्यूजिक कोई भी अगर अच्छा लगा होगा, अगर आप लोग इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है हमारे टेलीग्राम चैनल का एंड वहां से टेलीग्राम पे जाकर आप किसी भी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं आसानी से। मैं वहां पर उसको शेयर किया हूँ, नॉन कॉपीराइट है, वहां से आप लोग आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे एंड हमारे टेलीग्राम चैनल को आप लोग सब्सक्राइब भी कर देना। दोस्तों उम्मीद है कि यह वीडियो हमारी आपको अच्छी लगी होगी, तो हमारी वीडियो को लाइक कर देना। अगर नहीं भी अच्छी लगी होगी तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना एंड आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो पे। धन्यवाद।